सो ये है Vivo X300 Pro। कैमरा सेटअप अगर देखें तो काफ़ी यूनिक यहाँ पर आपको देखने मिलेगा। यहाँ पे पेरिस्कोप लेंस आपको मिल जा रहा है और कैमरा के यहाँ पे आपको अलग से किट दी गई है। साथ ही में ये है Vivo X300, काफ़ी कॉम्पैक्ट साइज़ के साथ आता है, जायस ऑप्टिक्स है। एंड कैमरा डिज़ाइन यहाँ पर आप देखें तो काफ़ी यूनिक वे में इसको डिज़ाइन किया हो गया है। एंड वन हैंडी ऑपरेटेबल है, 6000 mAh बैटरी के साथ है। मीडियाटेक डायमेंसिटी 9500 है, न्यू चिपसेट दिया गया है। एंड जो इसका इन हैंड फील है काफ़ी अमेजिंग है। तो उसका फुल वीडियो हमारे चैनल पे आएगा, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ वीडियो ज़रूर फॉरवर्ड करें। तो ये है कंप्लीट Vivo X300।